हे व्यूअर्स, वेलकम बैक टू अवर चैनल ज़ीरो टू इन्फिनिटी। दोस्तों, अगर आपके भी रेडमी 9 प्राइम में स्पीकर प्रॉब्लम आ रही है कि स्पीकर ठीक से वर्क नहीं कर रहा है, उसमें जो साउंड होती है वो नहीं आ रही है, तो इसका सोल्यूशन बताऊंगा आज की वीडियो में। तो वीडियो पसंद आए वीडियो को लाइक ज़रूर करें और मैं जो स्टेप्स बताऊँगा उनको फॉलो कीजिएगा, आपकी प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगी। चलिए शुरू करते हैं इस वीडियो को। तो इस प्रॉब्लम को सॉल्व करने के लिए सबसे पहले हमें क्या करना है, अपने डायलर में आ जाना है, कॉल डायलर, और यहाँ पे हमें प्रेस करना है स्टार हैश हैशटैग जो होता है स्टार हैश, और फिर क्या करना है, यहाँ पे एंटर करना है 6434। तो यहाँ पे ये लिख देना हमें यहाँ पे। तो जैसे मैं इस पर लिखूँगा 6434, उसके बाद क्या करना है, एक इसको कॉल पे क्लिक कर देना है। तो कॉल पे क्लिक करने के बाद यहाँ पे क्या करना है, एक पेज ओपन होगा। तो यहाँ पे 10th ऑप्शन होगा मेन माइक और 9th होगा स्पीकर। तो यहाँ पे स्पीकर पे क्लिक कर देना है। स्पीकर पे क्लिक करने के बाद यहाँ से कुछ आवाज़ आएगी, तो थोड़ी देर रुक जाना है। पहले आवाज़ आएगी, उसको आने देना है, और जब वो 2-3 बार रिपीट होगी तब वो कुछ वर्ड बोलेंगे, जैसे 7-8 कुछ बोला हो यहाँ पे, तो आपको वो लिख देना है। इसको लिखने के बाद यहाँ पे एक नया स्टेप करना है। वो क्या स्टेप है वो मैं आपको इस वीडियो में बताऊँगा। तो यहाँ पर आवाज़ आ रही है, 30 सेकंड या 1 मिनट के लिए इसको ऐसे रहने देना है, कुछ भी प्रेस मत कीजिएगा। तो उसके बाद हमें प्रेस करेंगे। प्रेस करने के बाद क्या करना है वो भी मैं बताऊंगा, वो बहुत ही इंपॉर्टेंट स्टेप है। तो रुक जाते हैं फ़िलहाल तो, और इतनी देर वीडियो को लाइक ज़रूर कर दीजिएगा। तो चलिए अभी देखते हैं क्या होता है। तो यहाँ पे आवाज़ फिर से आ रही है, यहाँ पे मुझे टू टू हो रहा है और साथ में कुछ वर्ड भी आ रहे हैं। तो ये एक बीमर होता है, आवाज़ आती है जिससे, तो ये साउंड चेक होने के लिए थोड़ा टाइम लगता है। तो यहाँ पे भी मैं प्रेस करता हूँ, तो मैंने एक 7-8 यहाँ पे प्रेस कर दिया। प्रेस करने के बाद ये थोड़ा टाइम लेगा और चेक करेगा कि आपकी कमांड सही है या गलत। तो वो प्रेस करने के बाद हमें क्या करना है, थोड़ी देर रुक जाना है, नया पेज ओपन होगा। तो यहाँ पे मेन माइक यहाँ पर लिखा है, तो इसका ये थोड़ी लोडिंग हो रही है। इसके बाद क्या करना है, यहाँ से बैक आना है, फेल पे क्लिक किया जैसे मैंने यहाँ पे। उसके बाद क्या करना है, एक बार अपने डिवाइस को रीस्टार्ट कीजिएगा। रीस्टार्ट करने के बाद आपकी जो प्रॉब्लम है वो सॉल्व हो जाएगी। आई होप वीडियो पसंद आई होगी। वीडियो पसंद आए वीडियो को लाइक करें, हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें।